हेलो, वेलकम बैक। अभी हम वीडियो नंबर 2 में, लेट अस कंटिन्यू विद अंडरस्टैंडिंग अबाउट पॉवर्टी। सो नाउ लेट अस सी अबाउट मेजरमेंट ऑफ पॉवर्टी। ओके, सो सी देयर टू वेज ऑफ नोइंग द नंबर ऑफ पीपल लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन। फर्स्ट ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपेंडिचर behind various commodities or services by a family, and second on the basis of total income of the family. Right? Now family means 5 members, right? Minimum 5 members. So there are two ways. One is expenditure method and second is income method. Right? See, where for a very poor family, इनकम हो या एक्सपेंडिचर हो, इट इज वन एंड द सेम, बिकॉज उसके पास इतना बचता ही नहीं है कुछ करने के लिए। फॉर अ पुअर फैमिली दिस इज द सिचुएशन, दिस इज द सिचुएशन। फॉर अ मिडिल क्लास फैमिली इनकम कैन बी डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स, वन इज एक्सपेंसेस and second is savings, right? So for middle class family who earns a little more than basic requirements, वो expense करेगा और saving करेगा। But for a very poor family, बेचारा वो saving के लिए तो क्या पैसा, वो जिंदा रहने का फाफा है, तो उसका income और expense लगभग same है, इसलिए आराम से आप poverty measure कर पाएंगे। Now there are two types of poverty. One is absolute poverty. Those people of the society who are not able to purchase the basic necessities of life, like food, grains, pulses, milk, vegetables at lowest market rate, are said to be absolutely poor. Means जिसको रोटी, कपड़ा, मकान, हेल्थ और एजुकेशन के फाफे है, ऐसे लोग एब्सोल्युटली पुअर है। यानी वो इंडिया में तो पुअर है, दुनिया में कई कोई भी खूने में वो पुअर ही है। दे आर पुअर, उनका इनकम अकॉर्डिंग टू इंडियन गवर्नमेंट इट इज मे बी लेस देन 33 रुपीज अ डे। अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड नेशंस इट इज लेस देन $2, $2.5 अ डे। ओके, लेस देन $2 अ डे। सो एनीबडी हुज इनकम इज लेस देन $2 पर डे is absolute, oh sorry, it is 1.5 US dollars per day is the trend, is the benchmark for United Nations. If anybody's income is less than 1.5 US dollars per day, wo absolutely poor hai. In India mein to hum aur garibi mein reh rahe, 33 rupees per day is considered to be poverty line. So the person whose income is less than this is said to be absolutely poor. Now relative poverty, yani see, a society has different income groups. Among them some groups have low income in comparison to other. So ye comparison ka hai, right? So such a group is said to be relatively poor, right? To ye developed country mein ye situation prevalent hai. Like let's take an example. If पर्सन ए का 10,000 रुपीज है, पर्सन बी का 20,000 रुपीज है, पर्सन सी हैज 30,000 रुपीज इनकम, तो ऑफ ऑल द थ्री पर्सन ए इज रिलेटिवली पुअर कंपेयर टू पर्सन बी एंड पर्सन सी। ओके, बट डज नॉट मीन कि पर्सन ए पुअर है, राइट? वो एब्सोल्युटली पुअर न भी हो, बट वो कंपेयर टू अदर्स ही इज पुअर। सो लेट्स से आप अमेरिका में रह रहे, और अमेरिका में आप लेट्स से वहाँ पे महीने के $2,000 कमा रहे, अमेरिका में आप पुअर माने जाएंगे। पीपल विल से ओ पुअर पर्सन जस्ट अर्निंग $2,000 अ मंथ, सो लेस। लेकिन वही आदमी इंडिया में अगर वो पैसा लाए तो $2,000 ले 1,40,000 इंडिया में तो राजा की तरह घूमेगा, वो जलसा करेगा। सो अमेरिका में वो रिलेटिवली पुअर है। इन यूएसए दैट पर्सन पुअर नहीं है, 1,40,000 में कोई पुअर नहीं होता है, सबकी बेसिक नेसेसिटीज पूरी हो जाती है। बट
is relatively poor compared to other people. Chalo, now let's talk of a new topic. Hum abhi lenge poverty in India. India mein poverty ke index hum dekhte hai. See, in order to decide poverty line, 2011-12 mein Planning Commission of India, India ka Planning Commission ne per capita expenditure for rural area, rural means village, 806 rupees decide kiya, 816 rupees, which means 4080 rupees per family of 5 people per month, huh? Per month, this is per month income. And for urban area, for city, urban means city, per capita, per person expenditure, per, means per, in this case per family, was fixed at rupees 1000 per person. So for a family it is around rupees 5000. So 806 per capita means per person. Whenever I say per capita, it means per person, right? So 806 rupees per person should be the monthly income of one family. Net to be and if his income is less than that, wo poor hai. For a family it is 4080 because family of 5 hua na. Same way for one person in urban area it is 1000 rupees per month. So you see 1000 rupees per month, I'll do it up here. आप 1000 रुपीस पर मंथ को 30 डेज से डिवाइड करेंगे तो ऑब्वियसली यू सी ना यू विल गेट 33 रुपीस, राइट? सो दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू 33 रुपीस इज द क्राइटेरिया फॉर सिटी. सो दिस मींस एटलीस्ट दिस मच पर कैपिटल इनकम शुड बी देयर टू रीच आवर एक्सपेंडिचर ऑन द बेस ऑफ न्यू क्राइटेरिया. द नंबर ऑफ पुअर हैज रिड्यूस्ड टू 27 करोर in 2011-2012, right? See, this is a very nice way of reducing poverty, right? Let's say India mein 40 crore poor the 2010 mein. Government ne 2011-12 mein naya criteria liya hai ki jaise ki 33 rupees per day ya 1000 rupees per month ki income ho city mein ya 816 rupees ki income ho village mein ek mahine ki, to aap poor hai. या उससे कम हो तो आप पुअर हैं, उससे ज्यादा हो तो आप पुअर नहीं है. तो एक साथ कितने लोग पॉवर्टी लाइन के ऊपर चले गए. दिस इज नाउ इमेजिन 33 रुपीज पर डे में आप क्या खाएंगे, क्या रहेंगे, आपको खाना भी नहीं मिलेगा. इमेजिन लिविंग इन सूरत इन 33 रुपीज पर डे. कैन यू इमेजिन दिस थिंग अमाउंट पर डे? सोचो एक वड़ा पाव कितने में मिलता है, राइट? आप दिन में दो वड़ा पाव खाएंगे, होगा 30 रुपीज फिनिश, आपको कुछ और बचेगा नहीं. दिस इज कंप्लीट एक्सपेंडिचर, फूड, ट्रांसपोर्टेशन, क्लोथिंग, एजुकेशन, हेल्थ, सब पे नॉट पॉसिबल माय फ्रेंड्स, नॉट पॉसिबल. ये क्राइटेरिया इज वेरी वेरी, एंड जो अगर किसी की इनकम इससे कम है तो इमेजिन कितने पॉवर्टी में रह रहा होगा वो. सो पॉवर्टी बिकेम 21.9% of the total population. In 2009-10, poverty was 29.8%. See, see the statistics. 29.8% was poverty in 2009-10. 2011-12 mein naya criteria aane ke karan, poverty kitna percent ho gaya? 21.9% pe poverty aa gaya. Okay? Yani गवर्नमेंट एक झटके में 8% पॉवर्टी कम कर दी बिना बिना किसी को रिच किए. दिस सिर्फ आंकड़ा की माया जाल, सिर्फ न्यूमेरिकल माया जाल हुआ ना. सो 35.47 करोड़ पीपल वर लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन इन 2009-10. एक झटके में 27 करोड़ पे लेके आए बाय जस्ट चेंजिंग द क्राइटेरिया. नाउ इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो वर्ल्ड बैंक ने पर कैपिटा इनकम डिसाइड किया 1.9 यूएस डॉलर, सॉरी नॉट 1.5 और नॉट 2 यूएस डॉलर, इट इज 1.9 यूएस डॉलर इन 2012 एंड एज पर द रेट ऑफ 2008. सो पॉवर्टी लाइन को वो ऐसे गिनते हैं कि आपकी इनकम दिन में 1.9 यूएस डॉलर से कम हो तो आप पुअर हैं.
ओके सो वर्ल्ड, अभी ये हुआ कौन सा, वर्ल्ड बैंक. अकॉर्डिंग टू वन रिपोर्ट ऑफ वर्ल्ड बैंक, इंडियाज टोटल पॉपुलेशन वॉज 121 करोड़ इन 2010, आउट ऑफ विच 32.7% पीपल वर लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन. दैट इज 45.6 करोड़ पॉपुलेशन हमारा, 121 में से 45.6 करोड़ पीपल आर बी पी एल, और इन बेटर वर्ड्स दे आर एब्सोल्यूटली पुअर. वेरी वेरी लार्ज अमाउंट है, दिस इज अ वेरी लार्ज अमाउंट. ये अमाउंट है वो यूरोप के तो लगभग कितने कंट्रीज का पॉपुलेशन मिला के भी इतना नहीं होगा. नाउ यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, ये UNDP है, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट 2015 का रिपोर्ट के हिसाब से इंडिया में पॉवर्टी का रेशियो वॉज 21.92%. अभी यू सी ये कितना कंफ्यूजिंग है, इंडियन गवर्नमेंट का अलग डाटा, वर्ल्ड बैंक का अलग डाटा, ये देखो UNDP का रिपोर्ट के हिसाब से अलग डाटा. इट मीन्स दैट आउट ऑफ टोटल पुअर 26.93 करोड़ आप पुअर, उसमें से 21.65 करोड़ इन द रूरल एरिया एंड ओनली 5.28 करोड़ इन द अर्बन एरिया आर अंडर पॉवर्टी लाइन. यानी इंडिया में मैक्सिमम पॉवर्टी कहाँ पे है, इन द अर्बन एंड इन द रूरल एरिया. देखो 21.26 में से 26.9 में से 21.6 इन द रूरल एंड 5.28 इन द अर्बन एरिया. उसमें भी ऐसा नहीं है कि हर स्टेट वाइज भी सेम नहीं है. इफ आई जस्ट टेक अ न्यू मार्कर, सी सबसे ज्यादा पॉवर्टी छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ इज द पुअरेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया, 36.93% पॉपुलेशन ऑफ छत्तीसगढ़ इज कंप्लीटली पुअर, वाइल गोवा एज ओनली 5.09%, यानी लोवेस्ट पॉवर्टी रेट इज गोवा. सो हाइएस्ट पॉवर्टी रेट छत्तीसगढ़, लोवेस्ट पॉवर्टी रेट इज इन गोवा. सी छोटा स्टेट, टूरिज्म, माइनिंग, बेटर एडमिनिस्ट्रेशन, बेटर फैसिलिटीज फॉर पीपल, बेटर अपॉर्चुनिटीज टू अर्न. छत्तीसगढ़ ट्राइबल एरिया है, वेरी लेस इंडस्ट्रीज, ऑब्वियसली पॉवर्टी ज्यादा होगा. जहाँ इंडस्ट्री कम है, जहाँ खेती कम है, वहाँ पॉवर्टी ज्यादा होगा. गुजरात की बात करें तो 16.63% पॉवर्टी है, यानी काफी कम है कंपेयर टू ऑल इंडिया लेवल. सेम वे छत्तीसगढ़, आसाम, उत्तर प्रदेश, मणिपुर, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, ओडिशा हैव मोर देन 30% पॉवर्टी. दीज आर द सिक्स स्टेट्स ऑफ इंडिया, सिक SICK, हम उनको हिंदी में उनको बीमारू राज्य बोलते, दे आर द बीमारू राज्य, यानी एक इकोनॉमिक्स उनको बीमारू राज्य बोलते. द सिक्स स्टेट्स ऑफ इंडिया मीन्स वो बेचारे पुअर है ना, दीज आर द पुअर स्टेट्स ऑफ इंडिया. जैसे आसाम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, दे आर मोर लेस ट्राइबल एरियाज है, राइट. झारखंड भी काफ़ी ट्राइबल एरिया है, वो भी ट्राइबल एरिया है. छत्तीसगढ़ ट्राइबल एरिया है, ट्राइबल एरियाज. यूपी एंड बिहार ये लिस्ट में होने ही नहीं चाहिए, इतनी फर्टाइल एरिया है, फ्लैट एरिया है, इंडस्ट्री से भरा है, लेकिन फिर भी मिसमैनेजमेंट है. सो दे आर पुअर, ओवर पॉपुलेटेड. यूपी एंड बिहार आर हाईली ओवर पॉपुलेटेड, 15 करोड़ से ज़्यादा पॉपुलेशन यूपी में. अब सोचो एक चीज, इंडिया में तरह तरह के नेचुरल रिसोर्सेज है, इंडिया इज बिस्टोड व नेचुरल रिसोर्सेज इन लार्ज क्वांटिटी, इट इज प्रॉस्परस इन नेचुरल रॉ मटेरियल्स, बट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ एबिलिटी टू मेक प्रॉफिट फ्रॉम देम, लैक ऑफ एबिलिटी ड्यू टू लैक ऑफ एजुकेशन, लैक ऑफ ट्रेनिंग एंड स्किल, ड्यू टू डिफेक्टिव प्लानिंग, ये नेचुरल रिसोर्सेज हैव नॉट बीन यूटिलाइज टू द बेस्ट पॉसिबल एक्सटेंट फॉर पीपल्स वेलफेयर. सो प्रोपोर्शन ऑफ पॉवर्टी हैज नॉट रिड्यूस्ड, सो वी कैन से द पुअर पीपल लिव इन रिच इंडिया और पुअर पीपल लिव इन वेल्दी इंडिया. दिस इज अ गिव रीजन, दे विल से एक्सप्लेन पुअर पीपल लिव इन रिच इंडिया. सो ये आ रहा है ना कि इंडिया इज रिच इन नेचुरल रिसोर्सेज, बहुत प्रॉस्परस है, बट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ एबिलिटी, लैक ऑफ एजुकेशन, लैक ऑफ ट्रेनिंग एंड स्किल, ड्यू टू डिफेक्टिव प्लानिंग, द बिगेस्ट प्रॉब्लम, डिफेक्टिव प्लानिंग, डिफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन, करप्शन, वन अनदर प्रॉब्लम, राइट.
we don't use our natural resources properly, right? So people's welfare has not been achieved. So poverty has not gone down. Right? So poor people live in rich India. एक डाटा देख लेते हम बोलते कि इंडिपेंडेंस के बाद हमारे पॉवर्टी कम हो गई. ओके मान लिया चलो कोई भी डाटा चलो लेट्स से ये गवर्नमेंट का जो छोटा डाटा है ना ये लेते 21.9% पॉवर्टी हम देखते हैं राइट या 27 करोड़ पीपल चलो गवर्नमेंट के डाटा के हिसाब से 27 करोड़ पीपल इंडिया में पुअर थे 2011-12 में. ऑलराइट नाउ दिस थिंक केयरफुली 1951 में इंडिया का पॉपुलेशन था 33 करोड़. 2011 में इंडिया का पॉपुलेशन था 115 करोड़ के आसपास सर चलो 115 करोड़. ओके सो नाउ 80% अगर पुअर हो मान लो चलो 1951 में अगर 80% पॉवर्टी अगर ले वी टेक 80% पॉवर्टी अगर ले तो 33 का 8 ले 24 करोड़ आर पुअर राइट. यहाँ पे इसका हमने सिर्फ 21.9% लिया तो नाउ वी आर टेकिंग हाउ मच 27 करोड़ आर पुअर. परसेंटेज भले कम हो गया परसेंटेज 80 से कम होके 21 पे भले आया है लेकिन अमाउंट ऑफ पीपल देखो 24 ये 27 हम वही के वही है. मोर एंड मोर पॉपुलेशन इज बिकमिंग मोर एंड मोर पुअर नॉट अ गुड साइन फ्रेंड्स नॉट अ गुड साइन. अभी रूरल पुअर में कौन आते हैं विलेज के पुअर में कौन तो लैंडलेस लेबर फार्म लेबर आर्टिसन ऑफ कॉटेज इंडस्ट्री स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के कारीगर मार्जिनल फार्मर्स बेगर बंधिया मजूर यानी फोर्स लेबरर्स फॉरेस्ट के इनहेबिटेंट्स माउंटेन ड्वेलर्स ट्राइबल्स टेम्पररी क्राफ्ट्समैन और रूरल पुअर. अर्बन पुअर में कौन आते हैं तो टेम्पररी लेबर्स मजूर ऑन लेबर ऑन डेली वेज डोमेस्टिक वर्कर रिक्शा वाला टी स्टॉल वर्कर्स होटल वर्कर ढाबा काम करने वाले यानी नॉर्मल अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने वाले लोग बेगर तो गरीब पुअर में आ ही जाएंगे ऑब्वियसली नॉट नेसेसरी हर बेगर पुअर नहीं होता है. बेगिंग कैन बी एन ऑक्यूपेशन ऑल्सो वेरी प्रॉफिटेबल ऑक्यूपेशन अच्छी जगह पे बैठे हो तो. चलो सो वी टॉक ऑफ मेनी टॉपिक्स इन दिस वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है. अब रीजन्स ऑफ अ पॉवर्टी वी विल टॉक इन द नेक्स्ट वीडियो सो आई एंड दिस वीडियो अपियर. अब तब तक पॉवर्टी को इंडिया के ये डाटा जो है उसको आप थोड़ा डाइजेस्ट करो. अलग अलग संस्था ने जो डाटा दिया है वो आपको लर्न करना पड़ेगा. स्टैटिस्टिक्स में इकोनॉमिक्स में सॉरी डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट नंबर्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपको ये लर्न करना पड़ेगा. ओके चलो बाय सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.